Thank you.
Namaste Sudhamme, Sudhamme.
बलदेव प्रभु यदि
আমাদেরকে সাহায্য করেন, তাহলে আমরা কিছু ফল খেতে পারি। আপনারা মহাবলশালী, সেই বনেতে একটা ধেনুকাসুর বলে একটা গাধা আছে, সে কংসের চর হচ্ছে। সে যতগুলি দুষ্ট লোকগুলি, দুষ্ট অসুরগুলিকে তার মিত্র বানিয়ে আর মহা উৎপাত করে, বড়া উৎপাত করতা হয় ইয়ে। তো ইয়ে কংস কা মিত্র হয়, আর ইস বন কা জিতনা ফল হো কংস কে রাজ দরবার মে যাতা হয়, আর কংস জিতনে অসুর হে লোক খাতে হ্যাঁ, ইসমে ব্রজবাসী কই ভি প্রবেশ নাই কর সকতা, এতে কোনো ব্রজবাসী প্রবেশ করতে পারে না আর এই ফল খেতে পারে না। অতএ আপনি যদি ওই ধনুকাসুরকে বধ করতে পারেন, তাহলে আমরা খেতে পারি। তখন কৃষ্ণচন্দ্র তাহাদেরকে আর বলদেব নিয়ে এইখানেতে আসেন। বলদেব প্রভু দেখে এক তাল গাছকে ধরেছেন আর জোর থেকে হিলিয়ে দিয়েছেন, নড়ে দিয়েছেন নিচে থেকে, অত বলবান ছিলেন। নড় দেওয়ার পরে টপ টপ করে ফল পড়তে লাগলো, ফল পড়তে লাগলো। তখন ধপ ধপ করে শব্দ হয়েছে, তব শব্দ হুয়া ধপ ধপ করকে ধনুকাসুর কো পতা চলা যেসে কোই বন মে আয়া হ্যায় আর ইয়ে ফল কো তোড় রহা হ্যায়, ফলটাকে কেউ পাড়ছে। তখন সেখানে থেকে তার শব্দ করতে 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 আর সেখান থেকে দৌড়িয়েছে, আর তাহার স্ত্রী আর তাহার বন্ধু বর্গ যত ছিল সব, আর স্ত্রী ছেলে মেয়ে সব সব দৌড়িয়েছে তার তার পিছনে পিছনে, উনকে পিছে পিছে দৌড়ে আর ইহা তক আয়ে। কৃষ্ণ বলদেবজি কো দেখ করকে আর আপনে পিছলে পায়ের সে উনকো মারনা আরম্ভ কিয়া, ও দোলত্তি পিছে সে চলাতে হ্যাঁ সামনে সে নেই চলতে, ইয়ে গধা হ্যায়, গধে মূর্খ হতে হ্যাঁ, অর্থাৎ যো লোক মূর্খ হ্যাঁ ও গধে হ্যাঁ, যতগুলি লোক মূর্খ তারা হচ্ছে গাধা। মূর্খতা কি? ভগবানকে মানে না ভক্তগণকে মানে না, আমি চেতন আত্মা ভগবানের নিত্য দাস সেইটা মানে না, মে ভগবান কা দাস হু, ভগবান কি সেবা করনি চাইয়ে, ইয়ে উনকে জিনকে দিমাগ মে নেই হ্যায়। এসে দো টাঙ্গ বালে মনুষ্য ভি ও গধে হি, আচ্ছা বুড়া কাজ ইনকো জ্ঞান নেই, ও গধে আকর কে আর বলদেব প্রভুজি কো পিছে সে মারা। ইসকে বাদ মে আর ভি সব আ গয়ে, বলদেব জি প্রভুজি নে উসকে দোনো পিছলে পায়ের কো পকড় লিয়া, পিছলে টাঙ্গটাকে ধরে তিনি ধরে নিলেন আর ঘুরিয়ে দিলেন, ঘুরিয়ে নিয়ে একটা তাল গাছের উপর তাকে মেরে ফেলে, তাল কে উপর মে পেড় কে উপর মে উসকো পটক দিয়া, পটকনে সে ও পেড় গির গিয়া, ইতনা লম্বা চড়া ও গধা থা, গির জানে সে উসকে পাশ মে যো থা ও গির গিয়া, তিসরা গির গিয়া, চৌথা গির গিয়া, ইস তরহ সে অধিকাংশ জিতনে পেড় থে ও সব গির গিয়া। ইস তরহ সে রেণুকাসুর মারে জানে কে বাদ মে আর জিতনে থে ও সব লোক ভি উনকো মারনে কে লিয়ে আয়ে, সবকো পকড় পকড় করকে সব গধে একদম খুন উগলতে হুয়ে লিদ অর্থাৎ টট্টি পায়খানা পেশাব করকে আর রক্ত সে সজে হোকর চারো তরফ লে গিয়ে, ফল উধার মে গিরে হুয়ে হ্যাঁ, পেড় গিরে হুয়ে হ্যাঁ, সাথ সাথ মে গধে ভি সব মারে, বড়া বিভৎস দৃশ্য উৎপন্ন হো গিয়া। যদি কোই আদমি মর জাতা হ্যায় আর ঘর মে উসকা মরা হুয়া পড়া রহে তো কোই কুছ খায়েগা, ইসলিয়ে বচ্চোঁ কো বড়ি ঘৃণা হো, ফল খানে কে লিয়ে তো আয়ে, ফল গিরা ভি হুয়া, লোভ ভি হ্যায়, কিন্তু ও দেখ করকে আর উহাঁ পর ঘৃণা আই আর ঘৃণা কে বজে সে উন লোগো নে খায়া নেই ছোড় দিয়া। অব ইয়ে বলদেব প্রভু জি নে কৃষ্ণ কেউ নেই মারা, বলদেব জি গুরু হ্যাঁ, গুরুজি কা কাম হ্যায় হৃদয় কো নির্মল করনা আর গধহ কো ভি দুরুস্ত করনা, ও গুরুজি করতে হ্যায়, ভগবান দুরুস্ত নেই করতে হ্যায়, ইসলিয়ে গুরুজি হামারে অন্দর মে জো গধে বেঠে হুয়ে হ্যায় কাম ক্রোধ লোভ মদ মোহ মাত্র, আর সবসে অধিক গধা কাপন হ্যায় ভগবান কে প্রতি বিমুখ ভাব,
गुरु इस गधे रूपी अज्ञानता को दूर कर देता है। इसलिए कृष्णचंद्र जी पीछे जो कुछ करेंगे करेंगे, जब तक गुरु नहीं होगा। अज्ञान तिमिरं धस्य ज्ञानंजन शलाघया चक्षु उन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरु। अज्ञान ये गधा है, गुरु जी ज्ञान और प्रेम भक्ति का अंजन लगाकर जो उन्मुख जीव हैं, श्रद्धालु जीव हैं, अपने हिंदी बोलते पाचल तो माँ बोलते पाचल तो ठीक है। अब यहाँ के बंगाली भी हिंदू हो गए हैं और हिंदुस्तानी भी वहाँ पर सभी लोग समझ रहे हैं कि ठीक है। तखन बलदेव प्रभु की करें, गुरु की करें, जीवे दुख भगवान जानिन्ना। जीवों को क्या दुख है और कैसे किताब ग्रस्त हैं, भोग रहे हैं, ये भगवान को पता नहीं। क्यों? सच्चिदानंद सच्चिदानंदमय है और सब समय अपने आनंद में डूबे रहते हैं। आत्मा राम है। तो वो गधे हैं। तो बलदेव प्रभु जी और भगवत भक्ति का संचार करते हैं, तब तक जीव भगवान का भजन करता है। इसलिए चलिए अभी हम लोग परिक्रमा करके भूतल में घुस जाएं और परिक्रमा करें, इसके बाद में बाकी रहेगा हरि कथा। तालबंद है, अभी इसको तराशी कहते हैं। अब भ्रम शब्द नौ ऐसे ही कर लो, ब्लूटूथ बज जाओ बंदे दम पे लेसन चलता है। खूब ऐसा नहीं चलता नारायण रास्ता दिखाना, इसलिए भगवान ने ध्रुव की तपस्या स्थल। तो ये ध्रुव यहाँ पर आए, आ करके 6 महीना में भगवान को प्राप्त किया, जिसमें पहले महीना में अन्न इत्यादि छोड़ दिया, फल खाने लगे। हमारा वही करने सप्तम जी के दर्शन करना, एक करने शुरू मधुबन छिलो अशु खाते सब कौन पूरी छिलो ना जमुना निकटे छिले এইখানে তে যমুনাকে নিকটেতে সুন্দর পুরী নির্মাণ করেন আর মধুপুরী তাহার নাম রাখেন। মধুপুরী থেকে পরে তার নাম হলো মথুরা, এখনো ভি মথুরা, সব সময় মথুরা থাকে। দ্বাপরজি যে কৃষ্ণচন্দ্র এখানে আসেন তথাগণের সঙ্গে এইখানে গোচার বিচার করছেন, বহু প্রকার বিচার ইত্যাদি করেন। আবার ত্রেতা কলিকালেতে এখানেতে রাধারানীর প্রেমেতে বিভাবিত কৃষ্ণচন্দ্রী গৌর হয়ে এইখানেতে এসেছে। এখানকার লীলাগুলিকে স্মরণ করে ভারতী গৌরী নিত্যানন্দ প্রভু এখানেতে এসেছে, অদ্বৈত আচার্য এসেছে এবং তখন থেকে প্রত্যেক বৈষ্ণব আচার্যই এখানে। শুধু আমাদের গৌরী বৈষ্ণব নয়, অন্য যত রকমের বৈষ্ণবগণ আছে, কি সাধারণ লোক এই পরিক্রমা করতে করতে সব প্রথমে মথুরাতে গোতেশ্বরকে প্রণাম করবে আর প্রণাম করে তারপরে প্রথমেই এখানে আসবে, এখান থেকে তারপরে অন্য সমস্ত। আমরা এই সমস্ত মনে এসেছি, এখানকার কথা আপনারা শুনেছেন, সংক্ষেপে আমি বর্ণন করবেন। দাউজিকে প্রণাম করে আমরা চলি ওইখানে, আমাদের একটা মঠ আছে ওইখানে বসে
कुछ समय में महाप्रभु कुछ प्रसाद जल जो कर दिए तापर झोल तपस्या स्थली दर्शन कर दिए बासे तमन गौ प्रणाम बलदे प्रभु की जय संदय भगवान प्रणाम के जी प्रणाम जय सभी लोग प्रभु जी इधर प्रभु जी और लोग सब आ जाइए, बैठ जाइए आप लोग, लौट जाओ। अरे बच्चे को तो क्या भी नहीं कर देता, मारता पीटता भी है तो इसलिए वो वन में चला आता है। और कमल नयन हरी वो ऐसे ही मिल जाते हैं। घर में जाओ पिताजी के पास में, फिर उनके पास में जाओगे तुमको गोदी में ले लेंगे। मैया के पास में चला जाना, फिर तुमको गोदी में ले लेंगे। ओ माना नहीं, हमको तो कमल नयन हरी चाहिए, मेरी मैया ने कह दिया। बहुत तरह से लुभाया, ठगाया, सब कुछ किया, किंतु जब नहीं माने तो ठीक, तब उनको मंत्र दे दिया। इसी मंत्र का जप करना, तपस्या में क्या तपस्या, साधारणों की तपस्या, भक्तों की तपस्या में अंतर होता है। तपस्या माने वो मंत्र जपने लगे, पहले तो उच्च स्वर से धीरे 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 धीरे, अब ऐसा जब से यहाँ कान में सुनाई पड़े और धीरे धीरे शरीर की भी स्थिति सब छूट गई, तो वो मन ही के द्वारा और निजात चलने लगा। पहले मैंने इस बच्चे ने बतलाया, पहले महीने में कुछ दिनों के अंतर में केवल कुछ सूखी ही पत्तियों को खाते थे, ऐसे सात सात दिन अंतर में थोड़ा थोड़ा पत्ती ले लिया, पानी ले लिया। इसके बाद में दूसरे महीने में पत्तियों को छोड़ दे दिया। 15 दिन अंतर में वो केवल पानी पीते थे एक बार, थोड़े दिन के बाद में उसको भी छोड़ दिया। तीसरे महीने केवल हवा एक बार श्वास ले लिया, बस पूरा हो गया। चौथे महीने उसे भी छोड़ दिया। धीरे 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 समाधि लगने लग गई, संसार के जितनी भी कामनाएं वासनाएं थे वो सब पूरी शांत हो गई। बस हरी कैसे मिले, बस यही चिंता, हर मंत्र जपने लगे। धीरे धीरे मंत्र भी अपना प्रकाश करने लगा भीतर में। धीरे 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 जैसे बीज, बीज से अंकुर, अंकुर से फिर धीरे धीरे दो पत्ते, फिर विशाल वृक्ष बन जाता है। ऐसे मंत्र भी पहले तत्व ज्ञान इत्यादि कराएंगे, वासनाओं को दूर कर देंगे, फिर अपने को रूप दिखलाएंगे, फिर रूप से उनका जो गुण है उसमें प्रकाशित होगा, फिर गुण के बाद में उनकी लीलाएं और उनके परिकर सबका उसी में, उसी मंत्र में दर्शन करा देगा। इसलिए गोपाल मंत्र, कृष्ण मंत्र, गौर मंत्र साधारण अक्षर का समूह मत समझना, ये भगवत स्वरूप है। उसी में पहले ये सब चीज़ दूर हो जाएगी
तत्व ज्ञान अपने आप संबंध ज्ञान हो जाएगा, गुरु भी अपने आप मिल जाएंगे, नहीं चाहने पर भी जैसे नारद मिल गए मिल जाएंगे, और धीरे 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 भगवान का रूप पहले दिखाई पड़ेगा। प्रसाद पा के चले जाते राधे श्याम आप तो पहले आते थे, मगर छोड़ दिया क्या आपने? कहीं ना छोड़ दे, आप ना मेले में गए हो, प्रसाद मिल गया था मुझे, इंटरेस्ट लगा इतने का प्रसाद भी, अब इंटरेस्ट करके जा रहे हैं ले लिए। This is Gokula, Krishna Janmastam. This is Sanatana Goswami by Jan Kushir. The place where all the devotees are going up the steps. That was where Yashoda gave birth to Yogamaya, and also where Krishna was taken by Vasudev. This is the actual house of Nanda Maharaj with the original pillars. And apparently there are 84 of these pillars here. Krishna killed Bakasura. Krishna stole the Gopis' clothes.
This is one Kadamba tree. There's five different kinds of flowers. This is a stone where Mudiya showed about the where the twin Arjuna trees used to stand. सब गुजारन के लिए निकल गए थे जब नंद महाराज जी भी घर में नहीं थे और रोहिणी माता भी उस समय नहीं थी, उपानंद के घर में गई थी और सब जने ऐसे ऐसे काम में थी, कोई है नहीं घर में, एक छोटा सा लड़का और उसको बांध दिया इस तरह से और आज यदि इसका प्राण तो हो जाता तो क्या हो जाता, भाग्य से हमारे भाग्य से बच गए और जसोदा जी पर बिगड़ गए और कृष्ण की कन्हैया को ले करके गोद में ले करके वहाँ से हटा करके अब हाथ में मक्खन में से देखने में अब कन्हैया को रहा नहीं गया, तो उस समय बड़े जोर से पुकार करके रोने लगा कि कहीं मैया मुझे मेरे दुख से अपना शरीर न छोड़े, अब तो रोने लगा मैया अब रही This is Brahmandakam. लीलाएं कृष्ण की बालपन की हुई, छोटे से बच्चे हैं तो बच्चों के साथ ही अपने घर से निकल कर यहाँ पर आ जाते हैं और तरह तरह से खेल कूद करते हैं, कभी सब बच्चों ने मिलकर विशेष करके बलदेव जी ने जा करके मैया से कह दिया कन्हैया मट्टी खाता है, आज मट्टी इसने खाई और हम सब ने देखा, यशोदा जी सुन करके जट यहाँ आ गई और कन्हैया को पूछा तूने मट्टी खाई, नहीं तो मैंने मट्टी नहीं खाई, ये सब बच्चे कह रहे हैं मैया तो जानती तू थोड़ी खा रही है, तू कुछ समझती नहीं, ये जितने हैं गोप और गोपी यहाँ के जितने हैं सब लबार, लबार माने आज खेल में मैंने इनका सबको हरा दिया और हरा देने से ये लोग मन ही मन में भीतर हमारे प्रति उनकी ईर्ष्या हुई और इसलिए इन लोगों ने जाकर के तुमसे नालिश की, बलदेव झूठ बोलेगा कहाँ, ये भी उन लोगों ने इनको अपने तरफ में कर दिया, फिरा फिरा दिया और ये भी हमारे दिल की इसलिए इन्होंने भी ऐसा, उन्होंने ऐसे तो तेरा मुख खोलो तो देखें कुछ आना कानी करने लगे और तब यशोदा जी ने उनका मुख पकड़ लिया, मुकर करके और ऐसा किया और जैसे ही उसमें झांका उसने अखिल विश्व ब्रह्मांड को एक दो नहीं करोड़ों करोड़ों विश्व ब्रह्मांड उसके करोड़ों करोड़ों शंकर देखे, करोड़ों करोड़ों ब्रह्मा देखा, करोड़ों करोड़ों गर्भोदशाई और क्या क्या देखा, देख चकित हो गए, फिर आँख उन्होंने बंद कर दिया, मैं ये स्वप्न देख रही हूँ या क्या कर रही हूँ, कहीं उसको भूख लग गया या मुझे पिशाच लग गया ना क्या हो गया, कोई दैवी कुछ माया हमको पकड़ लिया, फिर आँख खोला, आँख ये सब खोल करके तब देखा जब कुछ नहीं, कृष्ण ने देखा जो मैया को तो ऐश्वर्य बुद्धि आएगी
और हमको भगवान माने, पर साथ ही साथ योग माया को स्मरण किया और योग माया ने आकर उनको भी बुला दिया और कृष्ण को भी बुला दिया, फिर वह माँ और बेटी जैसे ऐसे ऐसी सब लीलाएँ करते हैं। यहाँ पर एक दिन खेल रहे हैं और खेलते खेलते समस्त बच्चे मिल गए एक तरफ में और ये अकेले हो गए, ताली बजाने लगे और हंसने लगे। उनके समझ में नहीं आया जैसे किस लिए ये हंस रहे हैं, कृष्ण जैसे हैं वैसे उनसे भी कम नहीं, इनसे कुछ दो अंगुल बड़े ही इनके सखा हैं। कृष्ण को पता नहीं चला जी क्या किस लिए हंस रहे हैं। उस समय में सुनो सीतामा इत्यादि आ गया, उसने बतलाया यशोदा तेरी मैया नहीं है और नंद तेरे बपैया नहीं है, तुम तो ने जाने कहाँ जन्मा, कोई ठीक नहीं किसके गर्भ में तुम जन्मा, ये भी कोई ठीक नहीं, तुम किसका पुत्र है ये भी कोई ठीक नहीं। तेरी मैया ने लेकर और इमली पेड़ के कोडरे में गड्ढे में उसी के अंदर में गड्ढे में तुमको सुला गई और सुला करके छोड़ दिया, क्योंकि तुम्हारा पालन पोषण नहीं कर सकती थी। और नंद बाबा यहाँ स्नान करने के लिए आए और तुम क्या क्या करता हुआ रो रहा था, उस समय उन्होंने अपनी गोदी में उठा लिया और उठा करके और ले करके यशोदा जी को दे। देखो इसका प्रमाण भी है, यशोदा जी गोरी और नंद बाबा भी गोरे और तू बीच में काला कहाँ से आ गया, ये संभव नहीं। अंततम या तो माँ के ऊपर में होगा या पिता के ऊपर में होगा, दोनों में से कोई एक होना चाहिए। तो ये तो दोनों गोरे तो तुम कहाँ से सामने आ गया। बस सचमुच में कृष्ण देखा जी बात तो ऐसे ही कुछ मालूम पड़ती है। और जो सुधा भी बीच बीच में हमें कान बैठती हैं और हमको बांध देती हैं तो मालूम होता है जैसे ये मैया जथान तो है। बस उनको बस रोने लगे, रोते रोते वो करते हुए घर पहुँचे। भैया ने देखा ये आज बड़ा लाला रो रहा है, बड़े प्यार से पुचकार करके उसको गोदी में नहीं जाए, गोदी में जाए तो वो आज गोदी नहीं जा रहा, बहुत कहने भाग जा रहा है, इधर उधर रो रहा है, फिर मिट्टी में लौट गया, उठाने जाए उठे नहीं। अरे तू गोदी में भी नहीं आ रहा, तो मैं तो तेरा पुत्र नहीं हूँ, लड़का नहीं हूँ मैं तो, मेरा तो जन्म कहीं हुआ और किसी ने इमली के गड्ढे में रख दिया और तुम लोगों ने बस पाला पोसा, इसलिए मैं तुम्हारी गोदी में कैसे आऊँ। तुमको किसने कहा दिया, और तो वो जितने हैं बच्चे हैं वो सब कहते हैं दाऊ भैया भी हमको ऐसा ही सिखाते हैं। अरे नहीं बेटा, तुम हमारा बेटा है, हमारे कोख से तुमने जन्म लिया है, मैं शपथ पूर्वक कहती हूँ तुमसे जगत में हमारा कोई प्यारा नहीं है, मैं तुम्हारे सिर पर शपथ हाथ रख करके शपथ करती हूँ। यहाँ तक कि अपने घर के हमारे ठाकुर जी हैं सालग्राम शिला, उनको स्पर्श करके मैं कहती हूँ तुम हमारा ही लड़का है, तुम दूसरे का लड़का है। फिर उनको मुझे मिल गया पुचकार करके दिया और माता पिता माता जी की गोदी में चढ़ गए और फिर उनके आंसुओं को पूछा। ऐसे ही एक परब्रह्म गोकुल में ऐसी ऐसी सब। अभी हम लोग को बहुत जल्दी से तुरंत वहाँ पर पहुँचना है, हमारे लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं, इसलिए चलिए अब स्नान स्नान सब हो गया है ना, अब चलिए गौ प्रमाण प्रमाण घाट की जय, नंद बाबा की जय, सोदा देवी की जय, श्री दाऊ भैया की जय, मानो कन्हैया जय जय राधे
भले गौरचंद्राय राधिकाय सदाय कृष्णाय कृष्णभक्ताय सद्भक्ताय नमो नमः पञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमो महावदन्नाय कृष्णप्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यनाम्ने गौरस्तुते हम लोगों का परम सौभाग्य है कि आज हम लोग दाऊ जी में उपस्थित हैं। अभी हम लोग 3 बजे से 4 बजे तक यहाँ पर कुछ हरी कथा होगी। अभी तो ठाकुर जी का प्रसाद तैयार है, अभी उनका भोग लगेगा। आप लोग भी भूखे होंगे, प्रसाद पाकर आध घंटा विश्राम करेंगे, इसके बाद में पुनः हरी कथा होगी। मैं थोड़े में थोड़ी सी कथाएं मैं बोलना चाहता हूँ। प्रत्येक व्यक्ति सुख चाहता है, ऐसा कोई प्राणी नहीं है जो सुख नहीं चाहता। एवरीवन वांट्स हैप्पीनेस एंड पीस ऑफ लाइफ। इवन ए डॉग, इवन एन एंट, एवरी बींग ऑफ वर्ल्ड वांट्स पीस एंड हैप्पीनेस। सभी लोग सुख और शांति चाहते, सफली सुख एवं शांति चाहते। यहाँ पर बंगाली, हिंदी भाषी, फॉरेन कंट्रीज के सब पाठक लोग सभी लोग आए हैं। हम लोगों के बातों से सबका उपकार हो, इसलिए थोड़ी सी बातें बतला रहा हूँ। हम लोग सभी सुख चाहते हैं, वी डोंट वांट मिजरी, किंतु हो जाता है उल्टा। कभी सुख नहीं मिलता, शांति नहीं मिलती इस जगत में। वी नेवर नेवर हैव पीस ऑफ माइंड और हैप्पीनेस इन दिस वर्ल्ड, क्योंकि सुख और शांति का जो रास्ता है, मार्ग है, हम लोग उसे अपनाते नहीं हैं। हम भगवान के अंश हैं, कोई माने और न माने, भगवान निराकार नहीं है, निर्विशेष नहीं है, निशक्तिक नहीं है। भगवान हैज एवरी एट्रीब्यूट इन हिम, इज सर्वशक्तिमान, इज वेरी पावरफुल, इज वेरी काइंड एंड मर्सीफुल। ही हैज नो एट्रीब्यूट, ही हैज नॉट सीन इन एनी शास्त्र, इवन नॉट इन वेदास, नॉट इन श्रीमद् भागवत और गीता। तो हम उनके अंश हैं, भगवान यदि निराकार हैं तो उनका अंश नहीं हो सकता। और फिर अंश में अंश मिल जाएगा, यह बात सर्वथा गलत है। यदि कोई चीज ऐसा होता, रूप होता तो नाम तो मिल जाता, किंतु रूप ही नहीं है तो उसमें कौन किस में मिलेगा। इफ भगवान हैज नो से no attribute, then how one can dwell in Brahma and how he can be Brahma? इसलिए we are not Brahma, but we are the parts of Brahma. हम लोग ब्रह्म नहीं है, ब्रह्म के पार्ट हैं। ममई वंशो जीव लोके जीव भूता सनातन। हम भगवान को भूल करके इस जगत में हम लोग समझा कि हम भोक्ता हैं,
हम लोग भोग करने वाला है, हम पुरुष है, हम नारी है, किंतु क्या सब गलत बात है, हम भगवान के सर्वेंट है, प्लान के सर्वेंट ऑफ गॉड, गॉड मीन्स कृष्णा। अभी उनको भूल करके हम इस संसार में माया में पड़े हुए हैं, किंतु उनके हम अंश हैं, भगवान सचिदानंद हैं, इसलिए जीव में भी वो पार्ट सचिदानंद का थोड़ा थोड़ा है, इसीलिए जीव सुख खोज रहा है, किंतु कहीं उसे सुख नहीं मिलता इस जगत में। जब भगवान की सेवा पाएगा तभी उसको सुख हो सकता है, और जब जीव ब्रह्म में लय हो गया तो कौन सुख भोग करेगा, उस समय सुख नाम की कोई चीज नहीं रहेगी। मान लिया कि हम मधु हैं, वी आर हनी, सपोज दैट वी आर हनी एंड देर आर सम एंट्स। मान लिया कि कोई मधु है और कोई सेपरेट में चींटी है, चींटी जब मधु खाने के लिए गई और मधु हो गई उसमें लिपट करके, तो मधु का आनंद कैसा, मधु का मधुरा स्वाद कैसा उसको पता नहीं चलेगा। इफ यू बिकम हनी वी कैन से हाउ दिस फूड इज हनी, सो वी शुड नॉट हैव ब्रह्म, वी डोंट वांट टू बी ब्रह्म, टू वांट टू बी ब्रह्म इज अभिशाप। मैं ब्रह्म बन जाऊं ऐसा नहीं, भगवान की भक्ति करना चाहिए हमें। गीता में कहा जो सब लोग छोड़ करके स्वामी जी ने बताया अभी, सर्वधर्मान पुष्ट जमान एकम शरण, सब जी ज्ञान को कर्म को, ज्ञान को योग को सब छोड़ देंगे, कलयुग में आसन यम नियम आसन प्राणायाम ध्यान करना समाधि योग तपस्या व्रत होम स्वाध्याय जप वेद पाठ कुछ का कोई भी मूल्य नहीं है, इट हैज नो वैल्यू एट ऑल, लाइक जीरो साइफर। भक्ति एक अंक है, राम नाम को अंक है, सब साधन है सू, अंक गए पिछु हाथ नहीं, अंक रहे भगवत भक्ति इज वन एंड योग तपस्या व्रत होम श्रद्धा संयम एवरीथिंग इज जीरो। यदि भक्ति है और उसके साथ में भगवान से योग युक्त हो तब तो आनंद होगा, एक और एक मिलकर के एक नहीं होता, वन प्लस वन इज नेवर बिकम्स वन, वन प्लस वन इज इक्वल टू टू, सो हम ब्रह्म में मिल जाएंगे और ब्रह्म हो जाएंगे, एक रह जाएगा, ऐसा नहीं। वो तो ऐसे बतलाया गया है नील का कहीं कहीं, चिड़िया पेड़ में अपने घोंसले में लीन हो गए, यू अंडरस्टैंड हिंदी, ए बर्ड गोज़ इनटू हर हट नेस्ट, वी कैन नॉट सी माइक दैट बर्ड, ए माइक सिग्नल, वी कैन नॉट, ए माइक ओश from outside, but bird has not been nest, bird is not nest. Similarly, जीव भगवान के लोक में जा करके उनकी सेवा को प्राप्त होता है, कभी ब्रह्म नहीं बन जाएगा। शंकराचार्य जी कहते हैं भज गोविंदम, भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़ मते, don't try to mix, don't try to go inside Brahma and don't try to be Brahma, but Bhaj Govindam,
की सेवा करो और कुछ भी कलयुग में मत करो। कलयुग केवल नाम आधारा सुमिर समर नर तरकार। कलयुग में केवल भगवान का नाम, भगवान की चिंता और यही सब भगवान की सेवा, ये करने से धीरे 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 हम लोग संसारी माया से मुक्त होकर के भगवान को हम प्राप्त हो जाएंगे। गोरो बैकुंठ धाम में दाऊ जी जैसे अपने भैया की कन्हैया की सेवा करते हैं, जैसे ब्रजवासी लोग कृष्ण की सेवा करते हैं, ऐसे परम आनंदमयी सेवा को हम प्राप्त हो। हमने बताया कि जब तक हम भगवान की भक्ति नहीं करेंगे तब तक सुख और शांति नहीं मिलेगा। माया ने हमें दंड दे करके इस संसार में कारागार में बंद रखा है। माया है प्रिजन डस्ट फॉर द फल दैट वी हैव फॉर दैट कृष्णा। ये है गिवन अस इन प्रिजन, दिस इज प्रिजन। दुर्गा का ये दुर्ग है, हम उसमें दुख पा रहे हैं। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो मरेगा नहीं। जातक से ही ध्रुव मृत्यु ध्रुव जन्म मित्र से तस्मात बंधन जाते नसो जिपम अर्थ। एक आदमी जरूर बूढ़ा होगा, दांत टूटेंगे, इसको छोड़ देगा इस जगत को। इस जगत में हमारी पकौती नहीं है, कोई सिर्फ स्थायी व्यवस्था नहीं है, हमें छोड़ करके जरूर जाना पड़ेगा। कहाँ जाना पड़ेगा इसके लिए विचार करना चाहिए मुझको। जब इस चीज को जानना है तो दाऊ जी के चरण में जाओ। इफ यू वांट टू नो ऑल दीज थिंग एंड इफ यू वांट टू हैव हैप्पी एंड पीसफुल पीस ऑफ माइंड पीस ऑफ आत्मा देन यू हैव टू सरेंडर टू द लॉट ऑफ फीट ऑफ बलदेव। जब तक बलदेव जी क्या है, अखंड गुरु तत्व है,